वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं आप सबों को अपने यूट्यूब चैनल विश्वकर्मा वर्कशॉप में पुनः स्वागत करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी एकदम चुस्त दुरुस्त होंगे। तो चलिए, इस गर्मी के मौसम में मैं एक नया वीडियो जो आप लोगों के लिए बना के तैयार किया हूं, जिसमें एक नया आइटम है जो बकरी के खाने के लिए जो लाद होता है, नाद, जिस तरह से गाय भैंस को खिलाने के लिए लाद होता है, उसी तरह से बकरी को खिलाने के लिए जो लाद होता है वो मैंने बनाया है। तो चलिए, इस वीडियो के माध्यम से हम देखेंगे कि उस लाद में को बनाने के लिए हम लोग किस किस मटेरियल का उपयोग किए हैं और क्या क्या उसमें किए हैं, क्या साइज़ है, क्या उसका हाइट है। तो चलिए, इस वीडियो के माध्यम से देखते हैं। आप लोग को इस वीडियो में मेरे पीछे बना हुआ दिख रहा भी होगा। तो चलिए, इसको हम पूरा डिटेल में देखते हैं। आप सबों के बीच इस माध्यम से दिख रहा है कि यह जो लाद बना हुआ है, तो इसके बारे में हम लोग बारीकी से जानेंगे। तो देखिए, इसमें सबसे पहले मैंने क्या किया कि ये जो 1.25 इंची का एंगल है, जो दोस्त आपको दिख रहा है कि 1.25 इंची का एंगल, इसका हाइट मैंने 3 फीट किया हूँ। यहाँ से इसका हाइट मैंने 3 फीट दिया और इसकी जो चौड़ाई है ये भी 3 फीट है। चूँकि जो प्लास्टिक का ड्राम होता है, देखिए इसका आधा भाग मैं वहाँ काट के रखा हूँ और ये आधा इसमें लगाया। तो इसमें क्या किया कि ये 3 फीट का मैं काटा और इसमें जो टीना कसते हैं, पेंच या फिर स्क्रू भी जो आता है, आप उसका भी उपयोग कर सकते हैं छेद करके लगाने में। तो आप इस देख सकते हैं कि इस साइड में 4 जो पेंच है उसको मैंने ड्रिल के माध्यम से कस के इसको इसमें फिट किया हूँ। इसमें आप 50 केजी का वेट भी दे दीजिएगा तो ये टूटेगा नहीं, ये फुल्ली गारंटी है। उसी तरह से देखिए कि 3 फीट का 4 पौवा जो होता है, खुट्टा जो होता है, वो मैंने खड़ा किया। उसके बाद ये 3 फीट का हो गया चौड़ाई इसकी, और इसकी जो चौड़ाई है इधर का जो ड्रम का था वो 22 इंची का था। तो यह 22 इंची का मैंने दिया और इसका पहले मैंने क्या किया कि इसका फ्रेमिंग कर लिया और उसके बाद पहले ये खुट्टा में इसको सेट कर लिया। उसके बाद ड्रिल से इसमें मैंने इसको टाइट कर दिया इस ड्रम को। इसमें क्या होगा कि अब देखिए, इसमें मैंने 2 पट्टियाँ लगाया हूँ, ड्रिल पट्टी। तो अब इसको भी जानना ज़रूरी है। ये इसलिए लगाया हूँ कि क्योंकि बकरी जो होती है वो क्या करती है कि इसमें पैर दे देगी, उसका जो चारा दिया जाएगा, दाना दिया जाएगा, उसमें पैर देने के बाद वो बर्बाद कर देगी। इसलिए इसमें इस तरह से मैं बनाया कि इसमें बकरी अपना मुँह इस छिद्र के माध्यम से, ये जो दूरी है 8 इंची की दूरी है इसके बीच की दूरी, तो इस 8 इंची में अपना वो मुंह घुसा करके अपना दाना खाएंगे, चारा खाएंगे, उसके बाद निकाल लेंगे। ये इसमें क्या होगा कि बकरी इसमें पैर नहीं दे पाएगा, इसमें घुस नहीं पाएगा और जो चारा होगा उसको बर्बाद नहीं कर पाएगा। तो इसीलिए इसी कारण मैंने क्या किया कि इसमें पत्ती लगाया। अब देखिए, इस साइड मैं 2 ही लगाया हूँ, एक ही लगाया, सिर्फ एक ऊपर वाला भाग में नहीं लगाया हूँ। इसके पीछे भी कारण है, क्योंकि देखिए क्या होगा कि मैं दाना या फिर देने के बाद निकालने में थोड़ा सुविधा हो, इसलिए दिया हूँ। ये भी है, इसमें भी 8 इंची का दूरी है। तो इसमें भी क्या होगा कि बकरियाँ अपना गर्दन घुसा के खा सकती है। दोनों साइड सेम किया और दोनों साइड सेम किया, लंबाई में सेम किया और चौड़ाई में भी सेम डिज़ाइन दिया मैंने। तो इसको आप कहीं भी रख सकते हैं और इसमें अपने बकरी को खाना खिला सकते हैं। इसमें क्या होगा कि सेफ़ होगा, आपका जो अनाज होगा, आपका चारा होगा, वह सेफ़ रहेगा, वो बर्बाद नहीं होगा। इसीलिए ये बनाया गया। तो चलिए, इसका जो वीडियो होगा, जो शुरू से अंत तक बनाने का प्रोसेस होगा, एक नया मैं जो बनाऊंगा, तो उस वीडियो में मैं आप लोग को दिखाऊंगा। यह छोटी सी झलक आप लोग को मैंने इस वीडियो के माध्यम से दिया। तो आप इस तरह से बनवा सकते हैं और बना सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपको बकरी पालन में बहुत सहयोग मिलेगा। तो चलिए, हम लोग पुनः फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। इसका जो नया प्रोसेस होगा, मतलब शुरू से अंत तक लास्ट टू एंड जो बनाने का प्रोसेस होगा, वो मैं बताऊंगा अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।